दोस्तों ये बूढ़ी औरत इस कद्दू से बने बर्तनों में पानी को डाल करके पी रही होती है। तभी ये लड़का आता है और इसके बर्तनों का मजाक उड़ा करके इसे तोड़ देता है और इस बूढ़ी औरत को काफी कुछ कह करके वहाँ से चला जाता है। इस बूढ़ी औरत का पति वहाँ आता है और ये सब देख करके उसे काफी बूढ़ा आदमी अपनी वाइफ के लिए इस बम्बू से एक कमाल का गिलास बनाने में जुट जाता है। सबसे पहले आदमी इस बांस के एक छोटे से टुकड़े को काट लेता है और उसे घिस करके साफ करने लगता है। बांस को घिस करके बाद ये आदमी उस पर डिजाइन बनाने में जुट जाता है ताकि यह बांस का गिलास देखने में काफी सुंदर लगे। तो दोस्तों जब तक ये आदमी इस बांस के गिलास को बना करके तैयार कर रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिख दीजिएगा। दोस्तों काफी मेहनत करने के बाद ये आदमी इस बांस के गिलास को बना करके तैयार कर लेता है और इसे ले जा करके अपने वाइफ को दे देता है।